आपको भी कभी बिना वजह हिचकी आई है? क्या कोई याद कर रहा है? चलिए सच्चाई जानते हैं। जब हमारी बॉडी का डायफ्राम यानी पेट के नीचे एक मसल अचानक से सिकुड़ती है तो हवा लंग्स में तेजी से जाती है और आवाज़ निकलती है हिक। हिकअप्स के पीछे रीजन हो सकते हैं तेज खाना, स्पाइसी फूड, गैस या जल्दी जल्दी खाना। और एक मज़ेदार फैक्ट, एक आदमी को 68 यानी 68 साल तक हिकअप्स आते थे। सोचो जरा। तो अगली बार हिचकी आए तो याद रखना, ये साइंस का कमाल है, किसी की यादों का नहीं। आपको लास्ट हिकअप कब आया था? कमेंट करो और वीडियो को लाइक करना मत भूलना।